मजा आएगा ना भिड़ो। Subscribe and break the bell icon. તો આ કેનો ફોન છે? હેલો ગાઈઝ, વેલકમ ટુ માય યુટ્યુબ ચેનલ. Oh guys, this is the jarna of the Chapri YouTubers. કરકાંડ. गजब बेइज्जती है। हाय गाइस, मजा आया और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। फोटो शूट हो रहा है यहाँ पे गाइस। जो जहाँ पे सब जगह पे फुल वैली होती है, हमारे पता नहीं क्या कर रहा है। हमारे रापर में बावरिया वैली है। मजा नहीं आ रहा है। और यहाँ पे बारिश हो रही है गाइस, तो पूरा राजस्थान हो रखा है। राजस्थान का बॉर्डर टच कर रहा है गाइस। हम विलेज में से वीडियो उतार रहे हैं गाइस। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिएगा। तो गाइस हरियाला हरियाला हो रखा है सब जगह, मजा आ रहा है गाइस। चैनल को सब्सक्राइब करो। डिजिटल गद्दा है। कैसा लगा मेरा मजाक?
सबर करो। ये गाइस जो है छोटा सा खाबोचिया, इसको कहते हैं तालाब। यूनेस्को वर्ल्ड पानी हेरिटेज। वर्ल्ड हेरिटेज साइट पे अभी जार करने वाला है इसको। और यहाँ पुदीना उगा है। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। जंगल तो गाइस हम लोग चला है जंगल, जंगल पता चला है। बावड़िया खेल के फूल खिलाए। तो गाइस ये है वाव जगह। कल जीतेंगे, परसों जीतेंगे, रोज हारते हैं। मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूं। चैनल को सब्सक्राइब करो, चैनल को लाइक करो, और ये देखो नेचुरल सब कुछ करो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब करो। गाइस नेचुरल आपको दिखा रहा हूँ, सब्सक्राइब करो।
काले बादल हो गए हैं, यहाँ पे भूत आ रहा है और हम सब लोग घर पे जा रहे हैं। गाइस चलो गाइस यहाँ पे भूत आ रहा है, शायद हम लोग घर पे जा रहे हैं। गाइस काले बादल हो गए हैं, यहाँ पे भूत आ रहा है और हम सब लोग घर पे जा रहे हैं। लाइक कर दो गाइस, यहाँ पे भूत आ रहा है शायद। गाइस सबसे मजा नहीं आ रहा है।